नमस्कार, ओडिया मंजूर सारे आपण मानक बहुत बहुत स्वागत। आज आम मैगी स्प्रिंग रोल बनवा से मुझे 200 ग्राम मैदा नहीं दुई पकेट मैगी नहीं तार मसला आठ कि बंधाकोबी की काट नहीं किसी कैप्सिकम नहीं हाफ गाजर को कद्दूकस कर नहीं कि फ्रेंच बीन्स को काटिक नहीं देढ़ इंच अदा को कद्दूकस कर नहीं हाफ स्पून मु गोलमरीच गुंड हाफ स्पून मु लाल लंका गुंड गोटे स्पून चाट मसाला और डो तैयारी करें मैं पा नहीं डोरे पकवापी छः सात स्पून रिफाइन तेल नहीं हाफ स्पून जुआनी नहीं मु टमाटो सॉस नहीं स्वाद अनुसार लुण आसतु एवं डो तैयारी करदे इटे डो तैयारी करने गोटे मु पात्र नहीं मैदा पकईदेली तेल मिसेबी एथेरे मु दुई स्पून रिफाइन तेल पकेली आ जुआणी को मु हाथ रे एमती दळी सेथेरे पके देबी एथेरे बे स्वाद अनुसार लुण दबा आ तेल जुआणी आ लुण को आमे मैदा संगे भलो करे गोळीबा आ एथेरे अल्प अल्प पानी ढाली आमे जिमती अटा चकटु रोटी पई से भळी आमे बनेबू। देखु ये आमर अटा दला भलोक हो गलानी या घोड़े कि आम 10 मिनट पर रखिद एवं गैस मु कढ़ईटी बसई चलतु आम मैगी बनई नबु एवं से तेल पकईली तेल आमर गरम हो गैस को मुझे हाई फ्लेम रे रखी प्रथम मु अदा पकेली तापर फ्रेंच बीन्स तापर गाजर पकेली या को एबे डेढ़ मिनट पर्यंत आम भाजवा या को आम बेसी भाजवा ना एटा टे क्रंची रहिबो एबे आम एथरे काटिक रखि बंधाकोबी की पकईद ए लंका गुंड आ गोलमरीच गुंड पकईद चाट मसाला एबे मैगी को भी सेथरे भांगी की पके दबा हाफ ग्लास पानी आमे ढाल दबा याको एबे भलो करे आमे गुळे दबा देखंतु मु गुटे ग्लास पानी नहीं थिले से अधे लागे जायछि आ एतक बेसी हिछि एबे एथरे मैगी मसाला काटि की पके दबा मसला पकई सारा परे ताको भलो करे आमे गुळेबा एबे देखंतु ताको आमे भलो करे गुळी दे सारछे एबे गुटे घोड़नी से आमे घोड़े एबे दुई मिनट हो गलानी ढांकुटी आमे बाहर कर दबा मैगी को आमे भलो करे गुळे दबा एथरे जेमदी पानी न रुए देखंतु आमे मैगी पूरा सुखी गलानी एबे से आम टमाटो सॉस पकेबा एठी टमाटो सॉस मु डेढ़ स्पून पकेची आपन निज स्वाद अनुसार सॉस बेस कम करिपरिबे एबे आमर मैगी हो सारानी एबे मु गैस रो फ्लेम बंद कर देले या को गुटे प्लेट को बाहर करनेबी एबे डो आमर सेट हो गलानी एबे या को बाहर करनबा या को टिके एबे भलो करी आमे दळे कि सॉफ्ट बनाई नबा यहाँ एबे आमे जमती रुटी बनो सेम परी गुला बनई नबा
ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠି ଆମେ ବନେଇ ସାରିଛେ। ଏବେ ଏହାକୁ ଆମେ ବେଲୁଣିରେ ବେଲିବା। ବେଲିବା ପାଇଁ ଏଠି ମୁଁ କିଛି ମଇଦା ନେଇଛି। ଏଠି ଆଉ ଗୋଟେ ବାଉଲରେ ମୁଁ 1.5 ସ୍ପୁନ୍ ମଇଦା ନେଇଛି। ସେଠି ମୁଁ ଟିକିଏ ପାଣି ପକାଇ ତାକୁ ପେଷ୍ଟ ବନେଇବି। ଏହାକୁ ଏବେ ଭଲ କରି ଗୋଳେଇ ଦେବା। ଆଉ ଏଠି ରୁଟି ବେଲିବା ପାଇଁ ମୁଁ କିଛି ତେଲ ନେଇଛି। ଏବେ ହାତରେ ଗୋଟେ ଗୁଳା ନେଇ ନେଲୁ। ଏବେ ତାକୁ ଏମିତି ହାତରେ ଦଳି ଗୋଲ କରି ମଇଦାରେ ବୁଡ଼େଇ ତାକୁ ଏବେ ଆମେ ଭଲ କରି ବେଲିବୁ। ଏମିତି ଟିକେ ତାକୁ ବେଲି ଦେଲୁ। ଆଉ ଗୋଟିଏ ବି ସେମିତି ସେମ୍ ନେଇ ସେଇ ପ୍ରକାର ଆମକୁ ବେଲିବାକୁ ହେବ। ଆଉ ଗୋଟେ ଆମେ ସେମ୍ ଏମିତି ବନେଇ ଦେଲୁ। ଏବେ ଦୁଇଟାକୁ ଏମିତି ନେଇ ନେଲୁ। ଆମେ ସେଥିରେ ଏବେ ତେଲ ଟିକେ ପକାଇ ଦେଲୁ। ଏବେ ତା'ପରେ ଏଇଟା ରଖି ଭଲ କରି ତାକୁ ଆମେ ଚାପି ବେଲିବୁ। ଏଇଟା ବହୁତ ପତଳା ବେଲା ଯିବ। ଦେଖନ୍ତୁ ଏମିତି ଗୋଲ କରି ଆମେ ପତଳା କରିବାକୁ ବେଲି ଦେଇଛୁ। ଦେଖନ୍ତୁ ଏହାକୁ ମୁଁ ବେଲି ସାରିଛି। ଏହାକୁ ଏବେ ଗୋଟେ ପ୍ଲେଟ୍ରେ ମୁଁ ରଖିବି। ଏହିପରି ମୁଁ ସବୁ ରୁଟି ତାକୁ ବନେଇ ନେବି। ଏବେ ଗ୍ୟାସ୍ ଉପରେ ମୁଁ ତାୱାଟିଏ ରଖିଛି। ତାୱା ଆମର ଗରମ ହୋଇଗଲାଣି। ଏହାକୁ ମୁଁ ମିଡ଼ିୟମ୍ ଫ୍ଲେମ୍ରେ ରଖିଛି। ଗୋଟେ ସାଇଡ୍ ଆମର ହୋଇଗଲାଣି। ତାକୁ ଆମେ ଓଲଟେଇ ଦେଲୁ। ଏବେ ରୁଟି ଉପରେ କେମିତି ବବଲ ଆସୁଛି ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ। ତାହେଲେ ଆପଣ ଜାଣିବେ ଆମର ରୁଟି ହୋଇଗଲାଣି। ତାକୁ ଆମେ ଓଲଟି ଦେଲୁ। ଏମିତି ଉଲଟା ପୁଲଟା କରି ତାକୁ ଆମେ କରିବା। କିନ୍ତୁ ରୁଟିକୁ ଆମେ ବେଶୀ ସେକିବା ନାହିଁ। ଯେମିତି ତା'ର ସାଇଡ୍ ଗୁଡ଼ାକ ଛାଡ଼ି ଯାଉଛି ଦେଖନ୍ତୁ। ଆମେ ଦୁଇଟା ରୁଟିକୁ ମିଶାଇ ମଝିରେ ତେଲ ଦେଇ ବେଲୁଛୁ, ତେଣୁ ବନେଇଲା ବେଳେ ଏହାର ପାଖ ଗୁଡ଼ାକ ଛାଡ଼ିଦିଏ। ଏମିତି ଆମେ ସବୁ ରୁଟି ବନେଇଲୁ। ଦେଖନ୍ତୁ ପୁରା ଅଲଗା ହୋଇଗଲା। ଏମିତି ଆମେ ସବୁ ରୁଟି ବନେଇବୁ। ଦେଖନ୍ତୁ କେମିତି ବବଲ ଭଳିଆ ଆସିଯାଇଛି ଉପରକୁ। ଏବେ ତାକୁ ଆମେ ଓଲଟେଇ ଦେଲୁ। ଏଇଟା ହୋଇଯାଇଛି। ଏହାକୁ ଆମେ ବାହାର କରିନେଲୁ। ଏମିତି ଆମେ ସବୁ ରୁଟି ବନେଇ ସାରିଛୁ। ଏବେ ଆମେ ସେଥିରେ ଷ୍ଟଫିଂ ଦେବା। ଏବେ ଯେଉଁ ରୁଟି ବନେଇକି ରଖିଥିଲି ତାକୁ ଆମେ ଅଲଗା ଅଲଗା କରିନେବା। ଦେଖନ୍ତୁ ରୁଟି ଆମର କେମିତି ଗୁଡ଼ା ଛାଡ଼ି ଯାଉଛି। ଏକଦମ ପତଳା ବନେଇଛି ଆଉ ଛିଡ଼ୁ ବି ନାହିଁ ଆମର ରୁଟି। ଏମିତି ଆମେ ସବୁ ରୁଟି ଅଲଗା କରିନେବୁ। ଗୋଟେ ପ୍ଲେଟ୍ ନେଲି, ସେଥିରେ ମୁଁ ଗୋଟେ ରୁଟି ନେଇଛି। ଏବେ ସେଥିରେ ଆମେ ଷ୍ଟଫିଂ ଭରିବା। ସେଥିରେ ଆମେ ମ୍ୟାଗି ଭଲ କରି ପକାଇଦେଲେ ଏବେ ଏହାକୁ ଏମିତି ରୋଲ୍ କରିନେବା। ଭଲ କରି ଟାଇଟ୍ କରି ଆମେ ରୋଲ୍ କରିନେବା। ଆଉ ପାଖରେ ଯେଉଁ ମଇଦାର ମୁଁ ପେଷ୍ଟକୁ ବନେଇକି ରଖିଥିଲି ସାଇଡ଼୍ରେ ସେମିତି ଲଗାଇଦେବା, ଯାହାଫଳରେ ଏଇଟା ଏହା ସାଥିରେ ଯୋଡ଼ିଯିବ ଆଉ ଛାଣିଲା ବେଳେ ଖୋଲିବ ନାହିଁ। ଏହାକୁ ଏବେ ଭଲ କରି ସେଥିରେ ଆମେ ଯୋଡ଼େଇ ଦେଲେ ଏବେ ଏମିତି ଏହାକୁ ଦେଖନ୍ତୁ କିଭଳି ଆମେ ମୋଡ଼ିକି ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାଉଛି।
मुड़ी देली। एबे सेत्रे टिके पेस्ट लगे देली मो मैदा रे, याकु फॉलो करी मु एबे चापी देली। जेमती आम छाणला बेले एटा न खुले एमती मु दुई पाख मुड़िकी पेस्ट दे बंद कर देली। देखु गोटे रोल आमर बनीगला, सेपरि आउ गोटे बनवा। से स्टफिंग दे देली, ताको एमती राउंड करी आमे बुलेबा। देखु बे साइड रे आमे मैदार पेस्ट लगे देले। एमती देखु आम सब रोल बनी सारचु। एबे मु याको फ्राई करिया पई 350 ml रिफाइन तेल नहीं ची। याको बे मु मीडियम फ्लेम रे रखी ची। तेल आमर गरम होगलानी। एबे रोल जतिक आसीबो सेतिक आमे कढ़ाई रे पकई देबु। गोटे साइड भाजवा को या 4-5 मिनट लगला। या उल्टा कर देबु गोटे स्पूक आउ चामच साइज रे आमे उल्टा कर देबु। एमती आमे रोल को उल्टा पुल्टा करी 7-8 मिनट हो गला बनिया पई। एटा भलो करे बन जाई। आमे गोटे प्लेट को बाहर कर नबा। एमती आमे आउ रोल गुड़ा को बने नबु। यही मैगी स्प्रिंग रोल बहुत क्रिस्पी बनी थाए, कहीं या को आमे धीरे धीरे बनाऊ। हाई फ्लेम रे बनले रोल गुड़ाक पोड़ आउ आमर रोल क्रिस्पी हम ना, से आमे मीडियम फ्लेम रे बनु। सिमती आ बाकी तक रोल आम बन नबु। देखु आमर बाकी तक रोल भी बनीगला। या को आम प्लेट को सब बाहर कर नेलु। देखु सब रोल गुड़ाक बनी जाइए आउ के सुंदर देखा जाए। गोटे रोल काटिकी देखिए यहाँ बाहर जिते क्रिस्पी होती आ भितर भी बहुत बढ़िया होती। तेणु मु आशा करछी ए रेसिपीटी आपनको भल लागिवो। ए रेसिपीटी पिला मानको बड़ मानको समस्तको बहुत भल लागे। तेणु ए रेसिपीटी को आपन घरे निश्चय ट्राए करंतु आ केमिति हैला आपनको अनुभव मो सहित शेयर करंतु। जदि ए रेसिपीटी आपन मानको भल लागे ताले मो भिडियो को लाइक शेयर आ सब्सक्राइब करिया को भूलिबे नाही। धन्यवाद।